सोचिए आपके बच्चों को ज़रा सी खांसी जुकाम हो जाती है और आप लोकल मेडिकल स्टोर पर जाते हैं, एक खांसी की दवा ले लेते हैं और अपने बच्चों को दे देते हैं। वो दवा जिनसे वो बीमारी ठीक होनी सी वही उनकी जान ले लेती है। ये कोई फ़िल्मी कहानी नहीं है, ऐसा ही हुआ मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, जहाँ पर 14 बच्चों की जान चली गई एक कफ सिरप के पीने से। वो कफ सिरप जिसने बच्चों की जान बचानी थी बट वही उनकी मौत का कारण बनी।